Assalamualaikum. We are back with another vlog for season 2023. आज हम आए हैं भाई फरूख कैटल फार्म की ओपनिंग पे और मसला ये हो गया कि हम हो गए लेट और इतना लेट हो गए कि भाई खाना हो गया था ख़त्म। और ऐसे कि आप देख सकते हैं कि दांत जो हैं वो दिखाए जा रहे हैं और बंदे जो हैं वो सारे वेट करें दांतों का। और उससे भी हार्ड लक क्या हुई कि मेजॉरिटी दांत दिखाए जा चुके हैं और अब आखिर में कुछ दांत रह गए, तो आए हम आपको दिखाते हैं बाकी की कलेक्शन। तो जो से दांत रह गए थे कलेक्शन में, अब उसमें है नेक्स्ट क्रश 2। ये फरूख भाई का एक बड़ा फेमस दांत था क्रश, अपनी मस्ती तैयारी और नखरे पे बड़ा मशहूर हुआ था। वो छुड़वा के भागता था, उसकी काफ़ी वीडियोस वायरल भी हुई। और ये है क्रश 2। शायद दांत थका हुआ है तो इस वजह से वैसी मस्ती या नखरा नहीं है, लेकिन सुनने में यही आया था कि भाई इसमें भी वैसे ही जरासीम पाए जाते हैं। बहुत ही ज़्यादा रश है, बहुत शोर ढोल धमक्का है, बहुत ज़ालिम डिकोर हुआ है और फरूख मैंने काफ़ी ज़्यादा लोग इनवाइट किए हुए हैं। और माशाल्लाह ऑल द वे फ्रॉम पिंडी, तलागंग, फतेह जंग के जितने गांव हैं उधर से फरूख मैंने काफ़ी बंदों को इनवाइट किया और माशाल्लाह काफ़ी लोग जो हैं आए हैं शो करने के लिए और फार्म की ओपनिंग पे। और अब है द बिगेस्ट बीस्ट ऑफ फरूख कैटल फार्म जिन माशाल्लाह इन ट्रू मीनिंग्स आर रियल बीस्ट फॉर सीज़न 2023। माशाल्लाह क्या नखरा है इसका, क्या तैयारी, इतने ह्यूज स्ट्रक्चर में इसकी तैयारी माशाल्लाह। एंड नेक्स्ट इज ये है दांत टेरर, माशाल्लाह खूबसूरती और नखरा ज़बरदस्त माशाल्लाह। इतने हजूम में इतने बंदों में जाके व्लॉगिंग इज़ हेल डिफ़िकल्ट और टफ़ टास्क, और फिर उनके साथ खड़े होकर क्लोज़अप में वीडियो बनाना बहुत ही मुश्किल है। तो भाई अच्छे मोबाइल का इस्तेमाल करते हुए हमने फ़ायदा उठाया है कि हम दूर से खड़े होकर अपने व्यूज़ को जो मैक्स व्यू दिखा सकते हैं दिखाएं और उस हजूम से थोड़ा दूर रहें, क्योंकि ना जानवरों का पता चलता है और उस हजूम में जाके कभी इधर से थका कभी उधर से थका। माशाल्लाह ये देखें क्या खूबसूरती है, क्या नखरा है, क्या बात है माशाल्लाह। ये है नेक्स्ट दांत अनमोल और ये आगे सोल्ड आउट है। ताज टी वालों ने ये लिया हुआ, इसका सौदा हो गया हुआ था माशाल्लाह। इसका मैंने जब फरूख भाई का फर्स्ट व्लॉग बनाया तब भी ये एक्सट्रीम तैयारी में था और माशाल्लाह विद टाइम ये इम्प्रूव ही करता जा रहा है। खूबसूरती का पैकेज है माशाल्लाह। सबसे आज तक का ज़िंदगी में रखा हुआ सबसे लाडला तरीन जानवर, अल्हम्दुलिल्लाह सबसे खूबसूरत जानवर, मेरे दिल के सबसे करीब जानवर मैंने रज़ा भाई को दे दिया। ले आओ जी मुझसे। माशाल्लाह here comes the beauty of the year, माशाल्लाह the highest and the most expensive sold bull, qurbani bull of season 2023। माशाल्लाह क्या ब्यूटी है इस जानवर की, आप लाइव देखें माशाल्लाह शौक पूरा कराने वाला जानवर है। अल्लाह पाक बुरी नज़र से बचाएं और अल्लाह पाक खैर खैरियत से इसे अपने मकसद तक तोड़ पहुँचाए। रज़ा भाई की कुर्बानी माशाल्लाह। द कंप्लीट पैकेज ऑफ द ब्यूटी, हाइट, नखरा। अब देखें चादर के बग़ैर इसकी खूबसूरती माशाल्लाह, बिल्कुल प्योर वाइट कलर, तीखे से इसके निशान हैं आँखों पे, पिंक नोज़ में, हाइट, तैयारी माशाल्लाह खूबसूरत जानवर। ओपनिंग कैसी जा रही है? हमारे लिए बाकी तो वो देखे ना। नहीं खैर है, ये इसका फ़ायदा हमें ये है कि हम अपने टाइम में आके दोबारा भी कलेक्शन देख सकते हैं। ऐसे ही है।
ऐसे ही आप हमें दोबारा शो कराएंगे? दिल के बहलाने को ख्याल अच्छा है। माशाल्लाह ये आप देखें जेन बिगेस्ट ब्यूटी, माशाल्लाह माशाल्लाह, उसका एक क्लोज व्यू है माशाल्लाह। लोगों का सारा रश कम हो गया था तो मैंने कहा कि इसका क्लोज शॉट लेके दिखाएं। क्या हाइट है माशाल्लाह इसकी, और तैयारी खूबसूरती इन ट्रू मीनिंग्स ऑफ बीस्ट, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये मेरा सबसे फेवरेट पोज है भाई माशाल्लाह। इसमें कुहान उन्होंने नज़र आते हैं, शोल्डर्स माशाल्लाह। यार माशाल्लाह इस दान की दुनिया देखें भाई। ये जब फरूख भाई के बाद में देखा था ना, ये वाला माशाल्लाह खूबसूरत कोहान और शोल्डर्स बैक माशाल्लाह परफेक्ट जगह जहाँ से आप जानवर की मैक्स तैयारी देखते हैं। अब ये है ओवरऑल सारी कलेक्शन फ़ारूक कैटल फार्म की। आप हमारे साथ ये सारी कलेक्शन एंजॉय करें। बाकी हम कोशिश करेंगे कि आपको जल्द ही अच्छे अच्छे व्लॉग्स आपके साथ शेयर करें, आपको सीज़न 2023 एंजॉय कराएं। हमारे चैनल के साथ रहिएगा, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ हमारी वीडियोस को शेयर करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।